ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି କି ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତୁମେ ରାଇଟର 3 ମଡ୍ୟୁଲର ଆଡଭାନ୍ସ ଭାଗ ବିଷୟରେ ଶିଖି ଯାଇଛ। ଆମେ ଏହା ମଧ୍ୟ ଜାଣିଛୁ କି ତୁମେ ରାଇଟର 3 ମଡ୍ୟୁଲର ଲିଖିତ ପରୀକ୍ଷା ପାସ୍ କରିବା ପରେ ଏହି ଭାଗରେ ପହଞ୍ଚିଛ। ଏହି ଭାଗଟି ଇମ୍ପ୍ରେସର ଆଡଭାନ୍ସ ଭାଗ ଅଟେ। ତୁମେ ଏହି ମଡ୍ୟୁଲରେ ଇମ୍ପ୍ରେସର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଆଡଭାନ୍ସ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ସେହିସବୁ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ ଯେଉଁଗୁଡ଼ିକ ତୁମକୁ ପୂର୍ବରୁ ଇମ୍ପ୍ରେସର ବେସିକ୍ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଶିଖାଯାଇନଥିଲା। ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ଏହି ଭାଗଟିକୁ ଧ୍ୟାନ ଦେଇ ଶିଖିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଇମ୍ପ୍ରେସର ବେସିକ୍ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଯାହା ସବୁ ଶିଖାଯାଇଥିଲା ସେହିଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ କିଛି ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଗୋଟିଏ ବ୍ଲାଙ୍କ ସ୍ଲାଇଡ଼ରେ ତୁମେ କେମିତି ଟାଇପ୍ କରିବ? ଗୋଟିଏ ବ୍ଲାଙ୍କ ସ୍ଲାଇଡ଼ କିମ୍ବା ଯେକୌଣସି ସ୍ଲାଇଡ଼ରେ ଟାଇପ୍ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଟେକ୍ସଟ ଟୁଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ତୁମେ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ଼କୁ କେମିତି ଇନସର୍ଟ କରିବ ଏବଂ କେତୋଟି ମାଧ୍ୟମରେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ଼କୁ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ? ଗୋଟିଏ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ଼କୁ ଦୁଇଟି ମାଧ୍ୟମରେ ଇନସର୍ଟ କରାଯାଇପାରିବ। ପ୍ରଥମ ମାଧ୍ୟମଟି ହେଉଛି ମାଉସ୍ କିମ୍ବା ଟଚ୍ପ୍ୟାଡ଼ ଦ୍ୱାରା ସ୍ଲାଇଡ଼ ପେନ୍କୁ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କରିବାକୁ ହେବ ଏବଂ ସେଠାରେ ଆସିଥିବା ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକରୁ ନ୍ୟୁ ସ୍ଲାଇଡ଼ ଅପସନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବାକୁ ହେବ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଗୋଟିଏ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ଼ ଆସିଯିବ। ଅନ୍ୟ ମାଧ୍ୟମଟି ହେଉଛି ତୁମକୁ ଇନସର୍ଟ ମେନୁକୁ କ୍ଲିକ୍ କରିବାକୁ ହେବ ଏବଂ ତାପରେ ନ୍ୟୁ ସ୍ଲାଇଡ଼ ଅପସନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବାକୁ ହେବ। ସ୍ଲାଇଡ଼ରେ ଅଲଗା ଅଲଗା ପ୍ରକାରର ଆନିମେସନ୍ ଲଗାଇବା ପାଇଁ ତୁମେ କେଉଁ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ? ତୁମକୁ ସ୍ଲାଇଡ଼ କିମ୍ବା ଚିତ୍ରରେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଆନିମେସନ୍ ଲଗାଇବା ପାଇଁ ତୁମକୁ କଷ୍ଟମ୍ ଆନିମେସନ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ହେବ। ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଚିତ୍ରର ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ନକଲ ପାଇବା ପାଇଁ କ'ଣ କରିବ ଯାହାର କଲର୍ ସବୁ ଅଲଗା ଅଲଗା ହୋଇଥିବ? ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଚିତ୍ରରୁ ଅଧିକ ଚିତ୍ର ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ଡୁପ୍ଲିକେଟ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଏହି ଅପସନ୍ ତୁମକୁ କପି ଗୁଡ଼ିକରେ ଆରମ୍ଭ କଲର୍ ଏବଂ ଶେଷ କଲର୍କୁ ଲଗାଇବା ପାଇଁ ଦେଇଥାଏ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମ ଭଳି ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଯଦି ତୁମକୁ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ଏହାର ସାହାଯ୍ୟ ନିଅ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ତୁମେ ସମସ୍ତେ ମେନୁ ବାର୍, ଫର୍ମାଟିଂ ବାର୍ ଏବଂ ଡ୍ରଇଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍ର କିଛି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ତାହାର ରହିଯାଇଥିବା ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ ଏବଂ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲ୍ ବାର୍ର ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ତୁମେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲ୍ ବାର୍ କ'ଣ ଅଟେ ତାହା ଜାଣିବ ଏବଂ ଏହା ସହିତ ତୁମେ ଏହାର ବିଭିନ୍ନ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ କେମିତି ବ୍ୟବହାର କରିବ ତାହା ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ନ୍ୟୁ, ଓପନ୍, ସେଭ୍, କପି ପେଷ୍ଟ, ଡିସ୍ପ୍ଲେ ଗ୍ରିଡ୍, ସ୍ଲାଇଡ଼, ସ୍ଲାଇଡ଼ ଲେଆଉଟ୍ ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ଼ ଡିଜାଇନ୍ ଇତ୍ୟାଦି। ତାପରେ ତୁମେ ଲାଇନ୍ ଏଣ୍ଡ ଫିଲିଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ଲାଇନ୍ ଅପସନ୍, ୱିଡ୍ଥ ଅପସନ୍, କଲର୍ ଅପସନ୍ ଇତ୍ୟାଦି ବିଷୟରେ ଶିଖିବ ଏବଂ ଏହା ସହିତ ତୁମେ ମଧ୍ୟ
एही सब ऑप्शन गुड़ी को केमिति लुचाइबो किंबा देखाइबो ताहा मध्य सिखिबो। वर्तमान तुम्हें प्रथमे जाओ एवं तापरे तुम्हारा इंप्रेस फाइल रे पांचोटी ब्लैंक स्लाइड को इंसर्ट कर। प्रथम स्लाइड रे किछि टाइप कर, तुम्हें तुम निज विषय रे टाइप करी परिबो। तापरे तुम्हें ड्राइंग टूल बार व्यवहार करी स्लाइड टू एवं स्लाइड थ्री रे किछि शेप तैयारी कर एवं तापरे सेथिरे डिजाइन कर। तापरे तुम्हें चतुर्थ स्लाइड रे गैलरी ऑप्शन को व्यवहार करी गोटे चित्र को इंसर्ट कर एवं एही स्लाइड रे मास्टर पेज रो मध्य व्यवहार कर। पंचम स्लाइड रे तुम्हें फॉन्ट वर्क गैलरी ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हारा नाम लेख एवं सेथिरे डिजाइन कर। कौन तुम्हें समस्ते तुमको कुहा जाइथिबा भली पांचोटी स्लाइड रे डिजाइन किंबा फॉर्मेट को व्यवहार कल कि? जदि तुम्हें करिना हो तेबे कुहा जाइथिबा डिजाइन किंबा फॉर्मेट शीघ्र व्यवहार कर। वर्तमान नुआ स्लाइड नेबा पाई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्लाइड पेन को नियो जहाँ कि प्रथम स्लाइड अटे ताहा उपरे राइट क्लिक कर एवं न्यू स्लाइड उपरे क्लिक कर। सही परी द्वितीय स्लाइड पाख को नहीं तुम्हें आउ गोटे नुआ स्लाइड इनसर्ट कर। यही परी तुम्हें वीडियो रे देखाई थे भली पांचोटी स्लाइड इनसर्ट कर। एबे स्क्रॉल बार व्यवहार करी प्रथम स्लाइड को जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर। एबे एही स्लाइड टी टाइटल स्लाइड अटे। एबे तुम्हें देखि पारिबो एही स्लाइड टी टाइटल स्लाइड अटे एवं तुम्हें इठारे किछि टाइटल एड करि पारिबो एवं किछि टेक्स्ट मध्य टाइप करि पारिबो एवं तुम्हें इठारे लेआउट मध्य यहाँ चेंज करि पारिबो। एबे इठारे टाइटल लेआउट रे किछि टाइटल देबा पई इठारे गोटे थर क्लिक कर एवं वीडियो रे देखाई थियो भली इठारे गोटे टाइटल टाइप कर जो भली इठारे कंप्यूटर शिक्षा टाइप करा जाइछि। एबे इठारे टेक्स्ट टाइप करिया पई गोटे थर क्लिक कर एवं एठारे तुम्हें किछि टेक्स्ट टाइप करि परिबो जो भली वीडियो रे वर्तमान एठारे टाइप करा जाइछि। एठारे तुम्हें जो टाइटल देछो सही विषय रे एठारे किछि टाइप करि परिबो। एभली भाव रे तुम्हें एठारे टाइप करि परिबो जो भली वीडियो रे एठारे टाइप करा जाइछि। एभली टाइप करो एठारे एठारे वर्तमान कंप्यूटर शिक्षा विषय रे टाइप करा जाइछि। तुम्हें चाहुथिबा अनुसार इठारे तुम्हें टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ किछि टाइप करि परिबो। एभली भाव रे टाइप कर। जो भली वीडियो देखि पारुछ एभली इठारे टाइप कर। एभली टाइप कर इठारे एभली भाव टाइप कर जो भली वीडियो देखि पारुछ।
एहिभळी एठारे तुम्हें टाइप करी परिबो। एहा परे द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं तुम्हारा कर्सर को प्रॉपर्टीज रे थिबा लेआउट ऑप्शन को जाई ब्लैंक लेआउट को सिलेक्ट करो। एहा द्वारा तुम्हारा स्लाइड ब्लैंक लेआउट को चेंज होई जिवो, अर्थात ब्लैंक स्लाइड को चेंज होई जिवो। एबे ड्राइंग टूल बार को जाई एठारु गोटे शेप को इंसर्ट करो, जो भाई इठार गोटे शेप को सिलेक्ट करा जाए छी। एहा द्वारा एहा सिलेक्ट होई जिवो एवं इठार से चित्रटी को तैयारी करो, जो भाई वीडियो रे इठार तैयारी करा जाए छी। एबे तुम्हें देखि परिबो एही चित्रर चारि पाखरे बिंदु रही छी एवं एही बिंदु द्वारा तुम्हें यार साइज को बड़ किंबा छोट करि परिबो। एबे इठार तुम्हें यार आउटलाइन को चेंज करि परिबो, जो भाई वीडियो रे देखा जाए छी इठार जेकोनसी आउटलाइन को सिलेक्ट करि परिबो एवं तहार थिकनेस को बढ़ाई परिबो एवं तहार कलर को इठार चेंज करि परिबो। जो भाई वीडियो रे देखा जाए छी इठार विभिन्न प्रकार कलर रही छी, एठारु जेकोनसी गोटे कलर को सिलेक्ट करी आउटलाइन रो कलर को चेंज करि परिबो। एठारु तुम इच्छा मुताबिक जेकोनसी गोटे कलर को सिलेक्ट करो। एवं तुम्हें इठारे कलर पाखरे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करी इठारु जेकोनसी कलर ऑप्शन को सिलेक्ट करि परिबो एवं ता पई एठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो एवं एठारु गोटिए स्टाइल को सिलेक्ट करो तुम इच्छा मुताबिक। एवं तुम्हें देखि पाइबो सही स्टाइल तुम्हारा चित्र रे फील होई जिवो, जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो। एबे तुम्हें तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं पूर्व परी तुम्हारा कर्सर को लेआउट ऑप्शन को नहीं ब्लैंक लेआउट को सिलेक्ट करो। या द्वारा एठारे ब्लैंक स्लाइड होई जिवो। एबे ड्राइंग टूल बार को जाई एठारु आउ गोटे चित्र को सिलेक्ट करो एवं ताहा को तुम्हारा स्लाइड रे तैयारी करो, जो भाई वीडियो रे देखा जाए छी। वर्तमान एठारे आउटलाइन चेंज करिबा पई एठारे जेकोनसी गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो तुम्हारा इच्छा मुताबिक। से परी एठारे आउटलाइन रो थिकनेस को अप एरो की किंबा डाउन एरो की व्यवहार करी तुम्हें बढ़ाई पारिबो किंबा कमाई पारिबो। एबे आउटलाइन रो कलर को इठारु चेंज करि पारिबो तुम्हारा इच्छा मुताबिक, जेकोनसी गोटे कलर को सिलेक्ट करो एवं एहा मध्ये रे कलर फिल करिबा पई कलर ऑप्शन रे एठारे वर्तमान ग्रेडियंट कलर को सिलेक्ट करो। एठारे गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो, तापर एठारे स्टाइल रु एठार जेकोनसी गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो कलर पई तुम्हारा इच्छा मुताबिक, जहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो सही स्टाइल टी तुम्हारा चित्र मध्यरे इंसर्ट होई जिवो, अर्थात फील होई जिवो। या परे सही परी तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्क्रॉल बार को नहीं स्क्रॉल बार को व्यवहार करो एवं चतुर्थ स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं लेआउट ऑप्शन को जाई ब्लैंक स्लाइड ऑप्शन को सिलेक्ट करो। यहाँ परे तुम्हारा कर्सर
किंबा पॉइंटर को गैलरी ऑप्शन को नहीं गोटे थर क्लिक कर इठारे तले या द्वारा इठारे गैलरी टूल बार ओपन हो जिवो एवं इठारे स्क्रॉल बार को व्यवहार करी जेकोनसी गोटे थीम को तुम्हें सिलेक्ट कर एवं तहार चित्र तुम्हें इनसर्ट करी परिवो जो भाई वीडियो रे देखा जाए इठारे स्क्रॉल बार को व्यवहार करी तुम्हें बाछी परिवो चित्र एबे इठारे तुम्हारे इच्छा मुताबिक जेकोनसी गोटे थीम को सिलेक्ट कर जो भाई सिंबल को सिलेक्ट करा जाए एवं तापाई इठारे तुम्हें देखी परिवो विभिन्न प्रकार सिंबल रही एबे इठारे गोटे चित्र को सिलेक्ट कर तापरे राइट क्लिक कर तापरे इनसर्ट ऑप्शन को जाई कॉपी ऊपर क्लिक कर एबे इठारे बिंदु ऊपर क्लिक करी इठारे गैलरी टूल बार को लुचाई दियो एबे चित्र को गोटे थर क्लिक कर एवं एही बिंदु ऊपर तुम्हारा कर्सर को रखी यार साइज को तुम्हें बढ़ाई पारिबो किंबा कमाई पारिबो जो भाई वीडियो रे यार साइज को बड़ करा जाई छी एबे या को तुम्हें चाहूथिबा जागा को नियो वर्तमान तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को मास्टर पेज ऑप्शन पाखो को नहीं गोटे थर क्लिक कर जो भाई वीडियो रे क्लिक कर तुम्हें देखी पारिबो इठारे विभिन्न प्रकार पेज रो ऑप्शन आसुची एबे इठारे ऊपर ड्रॉप डाउन आइकन को गोटे थर क्लिक कर एवं इठारे मास्टर पेज को क्लिक कर एबे तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करी तुम्हें इठारे थिबा पेज गुड़ी को चेक करी परिबो एवं तुम इच्छा अनुजाई जेकोनसी पेज को तुम्हें बाछी परिबो एबे इठारे स्क्रॉल बार को व्यवहार कर एवं तुम इच्छा मुताबिक गोटे पेज रो स्टाइल को सिलेक्ट कर एबे तुम्हें देखी पारिबो एहा सबो स्लाइड रे इनसर्ट होई जाउछि तेनु तुम्हें जेउ स्लाइड को चेंज करिया पई चाहुचो सेई स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं एठारे मास्टर पेज रु सेई स्लाइड को देबा पई ता ऊपर राइट क्लिक कर एहा द्वारा एठारे ऑप्शन आसीबो तुम्हें सबो स्लाइड रे देबा पई चाहुचो ना सिलेक्ट करथिबा स्लाइड रे देबा पई चाहुचो एबे इठारे अप्लाई टू सिलेक्टेड स्लाइड को क्लिक कर यह द्वारा तुम्हें सिलेक्ट करथिबा चतुर्थ स्लाइड रे मास्टर पेज अप्लाई होई जिवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो एबे स्क्रॉल बार को व्यवहार करी पंचम स्लाइड को सिलेक्ट कर या परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को पुनर्बार डाहाण पाखरे थिबा प्रॉपर्टीज ऑप्शन पाखो को नेकी जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर वर्तमान एठारे लेआउट रु ब्लैंक स्लाइड को सिलेक्ट कर यह द्वारा तुम्हारा स्लाइड ब्लैंक होई जिवो वर्तमान फॉन्ट वर्क गैलरी को गोटे थर क्लिक कर तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउठारे तुम्हें देखी पारिबो स्क्रॉल बार को व्यवहार करी विभिन्न प्रकार फॉन्ट वर्क गैलरी रही छि एठारो तुम्हें चाहूथिबा स्टाइल को तुम्हें बाछी पारिबो वर्तमान एठारो गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर तापरे ओके बटन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखी पारिबो सेही स्टाइल टी तुम्हारा स्लाइड रे इनसर्ट होई जाइछि एबे इठारे टाइप करिबा पई या ऊपर क्लिक कर एवं इठारे टाइप करिबा पई
इटारे कर्सर आसीबो तुम्हें देखिपार यठार तुम्हें तुम्हारे निजर नाम लिखिपार जो भाई कंप्यूटर शिक्षा बोली इठारे टाइप करा जाइछि वीडियो रे एभली भाव तुम्हें टाइप कर पार टाइप करिबा परे गोटे थर बाहर क्लिक कर यह द्वारा तुम्हें देखिपार तुम्हें टाइप करथिबा टेक्स्ट तुम्हें सिलेक्ट करथिबा स्टाइल अनुजाई हो जाइछि या ऊपर गोटे थर क्लिक कर एवं यही बिंदु पर तुम्हारा कर्सर किंबा टचपैड रा बाम बटन को दबाई रखी यार साइज को तुम्हें बड़ किंबा छोट कर पारिबो जो भाई वीडियो रे वर्तमान यार साइज को बड़ करा जाइछि एई भली भाव रे तुम्हें यार साइज को बड़ किंबा छोट कर पारिबो एवं तुम्हें यह चाहूबा तुम जगह को नहीं पार या उपरे क्लिक करी जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखी पारुछो भाव रे तुम्हें ऑप्शन गुड़ी को व्यवहार करी पारिबो कौन तुम समस्त मन अच्छी कि स्टैंडर्ड टूल बार कौन जो विषय तुम्हें पूर्वरु सीखी सारिछ मध्य स्टैंडर्ड टूल बार गोटे शॉर्टकट माध्यम अटे जहाँ को व्यवहार करी तुम्हें तुम इच्छा अनुसार इम्प्रेस रो स्टैंडर्ड टूल बार को कस्टमाइज करी पारिबो स्टैंडर्ड टूल बार भितरे तुम्हें मेनू बार रो सही ऑप्शन गुड़ी को रखी पारिबो जहाँ व्यवहार तुम्हें बारंबार करू थाओ जेमिति कि न्यू ऑप्शन ओपन ऑप्शन सेव ऑप्शन कॉपी पेस्ट ऑप्शन अंडू रीडू ऑप्शन इत्यादि तापरे तुम्हें स्टैंडर्ड टूल बार रो समस्त ऑप्शन गुड़िक विषय सिखिबो प्रथम ऑप्शन टी न्यू रो अटे न्यू ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें इम्प्रेस रो गोटे नुआ डॉक्यूमेंट पाई परिबो कौन तुम्हें कही परिबो इम्प्रेस रे आमे गोटे नुआ डॉक्यूमेंट को केते प्रकार रे आनी परिबा तुम्हें इम्प्रेस रे गोटे नुआ डॉक्यूमेंट को तीनोटी माध्यम रे आनी परिबो प्रथम माध्यम टी हेउची तुम्हें मेनू बार रो फाइल ऑप्शन को व्यवहार करी परिबो द्वितीय माध्यम टी हेउची तुम्हें शॉर्टकट कमांड को व्यवहार करी परिबो एवं तृतीय माध्यम टी हेउची तुम्हें स्टैंडर्ड टूल बार को व्यवहार करी परिबो कौन तुम्हें जानिछ इम्प्रेस रे गोटे नुआ डॉक्यूमेंट को आनिबा पई तुमको केऊ शॉर्टकट कमांड रो व्यवहार करिबा पई हेबो इम्प्रेस रे नुआ डॉक्यूमेंट को आनिबा पई तुमको कंट्रोल प्लस एन कमांड रो व्यवहार करिबा पई हेबो तेबे एही परि पूर्वरु जणा जायथिबा माध्यम रे तुम्हें इम्प्रेस रे गोटे नुआ डॉक्यूमेंट को तीनोटी अलगा अलगा माध्यम रे आनी पारिबो स्टैंडर्ड टूल बार को व्यवहार करी गोटे नुआ इम्प्रेस फाइल को आनिबा पई आस एही वीडियो को देखिबा गोटे नुआ इम्प्रेस फाइल को ओपन करिवारो तीनोटी माध्यम जानिबा पई प्रथम माध्यम पई प्रथमे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे न्यू ऑप्शन पाख को तुम्हारो कर्सर नियो तापरे सेठारे प्रेजेंटेशन फाइल उपरे गोटे थर क्लिक कर तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे क्रिएट उपरे गोटे थर क्लिक कर तुम आगरे गोटे नुआ इम्प्रेस रो फाइल ओपन हो जिवो एबे एहाकु क्लोज कर दियो एबे द्वितीय माध्यम जानिबा पई तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार थिबा न्यू ऑप्शन पाख को नहीं गोटे थर क्लिक कर पूर्व परी तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो
एठारे क्रिएट उपरे गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा तुम आगे नुआ इंप्रेस रो फाइल ओपन हो जिवो। एबे पूर्व परी एहाकु क्लोज कर दियो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे तृतीय माध्यम जहा कि शॉर्टकट कमांड अटे एथि पई तुम्हारा कीबोर्ड रे कंट्रोल बटन को दबाई रखी एन बटन को गोटे थर प्रेस कर। तुम आगे गोटे नुआ इंप्रेस रो फाइल ओपन हो जिवो। एबे एहा को पूर्व परी क्लोज कर दियो। एहिपरि भाबरे तुमे तीनोटी माध्यमरे नुआ इंप्रेस रो फाइल ओपन करि परिबो। इंप्रेस फाइल को ओपन करिबा पई तुमे केउ शॉर्टकट कमांड रो व्यवहार करिबो। इंप्रेस डॉक्यूमेंट को शॉर्टकट माध्यमरे ओपन करिबा पई तुमे कंट्रोल प्लस ओ कमांड रो व्यवहार करिबो। कौन तुम्हें समस्ते इंप्रेस डॉक्यूमेंट को स्टैंडर्ड टूलबार रो व्यवहार करी ओपन करी परिबो की? आस वर्तमान एही वीडियो को देखी स्टैंडर्ड टूलबार रो व्यवहार करी इंप्रेस रो फाइल को ओपन करिबा सिखिबा। वर्तमान पूर्वर सेव होइ रहिथिबा कोनोसी इंप्रेस रो फाइल को ओपन करिबा पई प्रथमे एही इंप्रेस रो फाइल टी को बंद कर दियो। एथि पई तुम्हारा कर्सर को क्लोज बटन पाख को नहीं गोटे थर क्लिक कर। यहाँ परे शॉर्टकट कमांड विंडो प्लस आर बटन को दबाओ। यह द्वारा रन कमांड रो बॉक्स आसीबो। एठारे तुम्हें टाइप कर एस इंप्रेस तापरे ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर किंबा एंटर बटन को दबाओ। यह द्वारा तुम आगे गोटे बॉक्स आसीबो। एठारे क्रिएट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा गोटे नुआ इंप्रेस रो फाइल ओपन हो जिवो। वर्तमान सेव होइतिबा कोनोसी इंप्रेस फाइल को ओपन करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा ओपन आइकन पाख को नेकी जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर। तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे तुम्हारा फाइल केउठारे अछि जदि हा तुम्हें चाहिबो ऊपर एठारे एड्रेस बारु ता सिलेक्ट करि परिबो। तुम्हारा फाइल केउठारे अछि किंबा एठारे तुम्हें जदि हा डेस्कटॉप रे अछि डेस्कटॉप को सिलेक्ट करि परिबो। तापरे स्क्रॉल बार को व्यवहार करि तुम्हारा फाइल जेउठारे अछि ता को एठारे खोजि परिबो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि ताकु सिलेक्ट कर। एठारे फाइल रो नाम आसी जिवो जो फाइल को तुम्हें ओपन करिया पई चाहुछ। तापरे ओपन ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। यह द्वारा तुम आगरे सेही फाइल टी ओपन होइ जिवो। एही परि भाबरे तुम्हें सेव होइथिबा कोनोसी फाइल को ओपन करि परिबो। परवर्ती ऑप्शन डॉक्यूमेंट एज ईमेल अटे। एही ऑप्शन व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा वर्तमान रो इंप्रेस फाइल को तुम्हें जहां को चाहिबो ईमेल करी परिबो। किंतु एही ऑप्शन को व्यवहार करिबा पई तुम्हारा आउटलुक रे अकाउंट थिबा आवश्यक। वर्तमान एही वीडियो को देखो एवं डॉक्यूमेंट एज ईमेल
र व्यवहार केमिति करा जाय ताहा सिख। वर्तमान तुमर फाइल को ईमेल माध्यम रे काहा को पठाया पई डॉक्यूमेंट एज ईमेल ऑप्शन को किपरि व्यवहार करा जाय ताहा जानिबा। एथि पई प्रथमे तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा डॉक्यूमेंट एज ईमेल ऑप्शन पाख को नियो जो भले वीडियो रे देखा जाय छी एवं गटे थरो क्लिक करो। या द्वारा तुम आगे ईमेल ला पेज ओपन हो जिवो जेउ थरे तुमे देखि परिबो तुम्हारा फाइल टी एठारे अटैच हो जाई छी एवं तुम्हारा कर्सर टू जगार अच्छी अर्थात जहाँ को तुम्हें पठाया पई चाहुछो एठारे तांकर ईमेल आईडी एठारे एंटर करिबा आवश्यक। तेणु तुम्हें एठारे जहाँ को पठाया पई चाहुछो तांकर सटीक ईमेल आईडी एठारे एंटर करिबो। तापरे एठारे थिबा सेंड ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करिबा पई हेबो। या द्वारा तुम्हारा फाइल टी तांको पाखो को सेंड होई जिवो जेहेतु वर्तमान आमे तांको पठाया पई चाहुना या को क्लोज करो एवं एठारे नो उपरे क्लिक करो। एही परि भाबरे तुम्हें डॉक्यूमेंट एज ईमेल ऑप्शन द्वारा तुम्हारा फाइल को पठाई परिबो। परवर्ती ऑप्शन एक्सपोर्ट डायरेक्टली एज पीडीएफ रे अटे। एही ऑप्शन को व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा वर्तमान रो इंप्रेस फाइल को सीधा सड़ख पीडीएफ फॉर्मेट को परिवर्तन करि परिबो। कौन तुम समस्त मन अच्छे कि आम पीडीएफ फाइल कहीं या यार अर्थ डॉक्यूमेंट भितरे आवश्यक थिबा टेक्स्ट दे एवं जेकोसी ऑब्जेक्ट इनसर्ट करिबा परे एवं आमर फाइल को पीडीएफ फाइल आकार रे सेव करि परिबो। तापरे सही फाइल रे केही भी किछि परिवर्तन करि परिबे नाही। साधारणतः पीडीएफ फाइल को तुम्हें केवल एडोब रीडर सॉफ्टवेयर द्वारा ओपन करि परिबो किंतु विंडोज 8 एवं 10 रे तुम्हें बिना एडोब रीडर सॉफ्टवेयर रे मध्य एहाकु ओपन करि परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखि इंप्रेस फाइल को पीडीएफ फाइल रे परिवर्तन करिबा विषय रे सिखिबा। वर्तमान तुम्हारा फाइल को पीडीएफ फाइल को परिवर्तन करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा पीडीएफ ऑप्शन पाख को लेकिन जाओ जो भाई वीडियो रे देखा जाए एठारे एक्सपोर्ट डायरेक्टली एज पीडीएफ बोली आइकन रही गोटे थर क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे तुम्हार फाइल को तुम्हें केउठारे सेव करिबा पई चाहुछो ताहा एठारे उपरे सिलेक्ट करि परिबो किंबा एठारे बाम पाखरे तुम्हें याकु केउठारे सेव करिबा पई चाहुछो ताहा सिलेक्ट करि परिबो। जे भले वर्तमान एठारे डेस्कटॉप को सिलेक्ट करा जाय छि एवं एठारे फाइल रो नाम मध्य देई परिबो जे नाम रे तुम्हें सेव करिबा पई चाहुछो। तापरे एठारे सेव उपरे गोटे थर क्लिक करो। यह द्वारा तुम्हारा फाइल टी पीडीएफ फाइल आकार रे सेव होई जिवो एवं एहा को चेक करिबा पई प्रथमे फाइल टी को मिनिमाइज करो एवं तुम्हें जेहेतु एहा को डेस्कटॉप रे सेव करथिलो तुम्हें एहा को एठारे चेक करि परिबो एवं एहा परे डबल क्लिक करी तुम्हें एहा को ओपन करि परिबो एवं तुम्हारा स्लाइड गुड़ी को एठारे चेक करि परिबो जे भली वीडियो रे एठारे देखा जाय छी। वर्तमान एहा को क्लोज करि दियो। एही परि भाबरे तुम्हारा फाइल को तुम्हें पीडीएफ फाइल आकार रे परिवर्तन करि परिबो।
तुम्हे स्टैंडर्ड टूल बार साहाज्यरे तुम्हे तुम्हारो इंप्रेस फाइल को सीधा सड़ख प्रिंट करि परिबो मध्य जदि तुम कंप्यूटर रे प्रिंट संजोग होइथिबो एहा करिबा पई तुम्हे प्रिंट फाइल डायरेक्टली को व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो देखिबा एवं सीधा सड़ख प्रिंट करिबा पई आमे स्टैंडर्ड टूल बार को किपरि व्यवहार करिबा ताहा जानिबा। वर्तमान तुम्हारा फाइल को सीधा सड़ख प्रिंट करिबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार थिबा प्रिंट फाइल डायरेक्टली ऑप्शन पाख को नै कि जाओ। एठार तुम्हें तहार आइकन देखि परिबो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं एहा उपरे तुम्हें क्लिक करी तुम्हारा फाइल को प्रिंट करि परिबो। जेहेतु वर्तमान आमे यहाँ को प्रिंट करिबा नहीं तेणु एहा उपरे क्लिक करो नहीं एही ऑप्शन द्वारा तुम्हें तुम्हारा फाइल को प्रिंट करि परिबो। स्टैंडर्ड टूल बार साहाज्यरे तुम्हें कॉपी कट एवं पेस्ट ऑप्शन रो व्यवहार मध्य करि परिबो। कौन तुम्हें कॉपी कट एवं पेस्ट ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो साहाज्यरे कॉपी कट एवं पेस्ट ऑप्शन रो व्यवहार तुम्हें केमिति करिबो ताहा सिखिबा। वर्तमान स्टैंडर्ड टूल बार साहाज्यरे तुम्हारा फाइल रे किपरि कॉपी कट एवं पेस्ट ऑप्शन रो व्यवहार करिबो ताहा सिखिबा। एथि पई प्रथमे गोटे स्लाइड रे क्लिक कर जे भली ठारे तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट करा जाय छी। या परे एठार थिबा चित्र को सिलेक्ट कर सिलेक्ट करिबा पई या परे गोटे थर क्लिक कर। या परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा कॉपी आइकन पाख को नै गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा यह कॉपी होई जिवो। एबे एहा को पेस्ट करिबा पई प्रथमे आउ गोटे स्लाइड को सिलेक्ट कर जे भले वर्तमान एठारे द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट करा जाय छी। या परे स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा पेस्ट आइकन पाख को नै गोटे थर क्लिक कर। या द्वारा तुम्हें देखि परिबो से चित्रटी एठारे पेस्ट हो जाय छी एवं तुम्हें याकु चाहूथिबा जागा रे रखि परिबो एवं एथिरे फॉर्मेटिंग मध्य करि परिबो याकु बड़ किंबा छोट करि परिबो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। एही बिंदु साहाज्य रे तुम्हें यार साइज को बढ़ाई परिबो किंबा कमाई परिबो। सेही भली तुम्हें एठारे पंचम स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं राइट क्लिक कर तापरे न्यू स्लाइड ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो इठार आ गोटे नुआ स्लाइड आसी जाय छी। वर्तमान द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं सेही चित्रटी को सिलेक्ट करिबा पई ताहा ऊपर गोटे थर क्लिक कर। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार थिबा कट आइकन पाख को नै गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो सेही चित्रटी ठारु हटि जाय छी। वर्तमान स्क्रॉल बार को व्यवहार करी एठारे षष्ठ अर्थात नुआ स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं एठारे तुम्हारा चित्र को पेस्ट करिबा पई तुम्हारा कर्सर को स्टैंडर्ड टूल बार थिबा पेस्ट आइकन पाख को नै गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो सेही चित्रटी एठारे आसी जाय छी एवं तुम्हें यहाँ को तुम्हें चाहूथिबा जागा को नै रखि परिबो। एही भली भाबरे तुम्हें कॉपी कट एवं पेस्ट ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। आमे फॉर्मेट पेंट ब्रश रो व्यवहार काहें की करि थाउ फॉर्मेट पेंट ब्रश ऑप्शन रो सहाय्य रे तुम्हें तुम्हारो जेकोनसी गोटे स्लाइड रे किंबा गोटे ऑब्जेक्ट किंबा शेप रे करिथिबा फॉर्मेटिंग परी
तुम्हें अन्य जेकोनसी स्लाइड रे समान फॉर्मेटिंग करी परिबो। आसो एही वीडियो को देखिबा एवं फॉर्मेट पेंट ब्रश रो व्यवहार आमे केमिति करिबा ताहा सिखिबा। वर्तमान फॉर्मेट पेंट ब्रश आइकन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें गोटिए स्लाइड को सिलेक्ट करो जो भली वर्तमान एठारे चतुर्थ स्लाइड को सिलेक्ट करा जाइछि। प्रथमे तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को नहीं ड्राइंग टूल बार रु गोटे चित्र को सिलेक्ट करो एवं ताहा को तुम्हारा इंप्रेस फाइल ले तैयारी करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे एही स्लाइड रे थिबा चित्र रो फॉर्मेटिंग एबे तैयारी करथिबा चित्र रे लगाइबा पई प्रथमे यहा को सिलेक्ट करो। तापर तुम्हारा कर्सर को स्टैंडर्ड टूल बार थिबा फॉर्मेट पेंट ब्रश आइकन पाखो को नै गोटे थरो क्लिक करो। तापर तुम्हारा कर्सर को आनी वर्तमान तैयारी करथिबा चित्र उपरे गोटे थरो क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो सही चित्र रे पूर्व तैयारी हितबा चित्र रो फॉर्मेटिंग आसी जाई छी जे भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो। एबे सही भली आ गुटे स्लाइड को सिलेक्ट करो जो भली वर्तमान एठारे द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट करा जाई छी। एबे तुम्हारा कर्सर को पुनर्बार ड्राइंग टूल बार को नै एठारे आ गुटे चित्र को सिलेक्ट करो। एवं ता को एठे तैयारी करो जो भली वर्तमान एठारे गुटे सर्कल तैयारी करा जाई छी। एबे पूर्व चित्र रो फॉर्मेटिंग एथिरे लगाया पई प्रथमे पूर्व चित्र को सिलेक्ट करो एथि पई या ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। तापर तुम्हारा कर्सर को फॉर्मेट पेंट ब्रश आइकन पाखो को नै गोटे थरो क्लिक करो। तापर तुम्हारा कर्सर को आनी सर्कल ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो एथिरे सेई भली समान फॉर्मेटिंग होई जाई छी। एई परि भाबरे तुम्हें फॉर्मेट पेंट ब्रश आइकन रो व्यवहार करि परिबो। जेमिति कि तुम्हें समस्ते कॉपी पेस्ट एवं कट ऑप्शन रो व्यवहार करितेलो ठीक सही भली तुम्हें वर्तमान अंडू एवं रिडू ऑप्शन रो व्यवहार करिबो। कोन तुम्हें अंडू एवं रिडू ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं अंडू एवं रिडू ऑप्शन को तुम्हें केमिति व्यवहार करिबो ताहा सिखिबा। वर्तमान अंडू एवं रिडू ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें देखि परिबो वर्तमान तुम पाखरे जे स्लाइड रहिछि सेथिरे शेषरे आमे सर्किल ले फॉर्मेटिंग करितिलु एवं ता पूर्वरु सर्कल तैयारी करितिलु। एबे तुम्हारा कर्सर को फॉर्मेटिंग टूल बार थिबा अंडू आइकन पर नै गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो सर्कल ले होइथिबा फॉर्मेटिंग हटी जाइछि। सेई भली जदि तुम्हें पुनर्बार अंडू ऊपर क्लिक करछ तुम्हें देखि परिबो एठारे सर्कल मध्य हटी जाइछि। सेई परि तुम्हें षष्ठ स्लाइड रे ता पूर्वरु एठारे गोटे चित्र तैयारी करथिलो एवं फॉर्मेटिंग करथिलो। एबे तुम्हारा कर्सर को फॉर्मेटिंग टूल बारे थिबा अंडू ऑप्शन उपरे नै गोटे थरो क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो एठारे चित्र रो फॉर्मेटिंग हटी जाइछि। सेही भली जदि आउ थरे अंडू करूछ तुम्हें देखि परिबो षष्ठ स्लाइड रे करथिबा चित्रटी मध्य हटी जाइछि जे भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ। एवं जदि एठा तुम्हें रेडू ऊपर क्लिक करछ एवं सेई पर जदि एठार तुम्हें रेडू ऊपर क्लिक करछ तुम्हें देखि परिबो एठारे षष्ठ स्लाइड रे चित्रटे पुनर्बार आसी जाइछि। एबे जे तुम्हें पुनर्बार आउ थरे रेडू ऊपर क्लिक करछ तुम्हें देखि परिबो षष्ठ स्लाइड रे तयारी करथिबा चित्र रे पुनर्बार फॉर्मेटिंग आसी जाइछि। सेई भली आउ थरे रेडू ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखि परिबो द्वितीय स्लाइड रे मध्य चित्रटी आसी जाइछि एवं आउ थरे क्लिक कले तुम्हें देखि परिबो
सेथिरे होइथिबा फॉर्मेटिंग मध्य आसी जाइछि। से भली एबे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो, तापर इठारे प्रथम लाइन टी को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एवं एहाकु डिलीट कर दियो। वर्तमान एहाकु पुनर्बार पाइबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को अंडू ऑप्शन पाख को नहीं गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा तुम्हें देखि परिबो सही लाइन टी पुनर्बार मध्य आसी जाइछि जो भले तुम्हें वीडियो देखि परछो। एवं जदि याकु रीडू ऊपर नै गोटे थर क्लिक करछो तबे तुम्हें देखि परिबो सही लाइन टी पुनर्बार हटि जाइछि जो भले तुम्हें वीडियो देखि परछो। एही भली भाबरे तुम्हें अंडू एवं रीडू ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। सही भली तुम्हें इंप्रेस रे काम करिबा समय रे तुम्हें तुम्हारा इंप्रेस स्लाइड रे चार्ट हाइपरलिंक एवं टेबल ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। चार्ट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा एक्सेल किंबा स्प्रेडशीट रो डाटा को प्रेजेंटेशन आकार रे कहाँ को देखाई परिबो। तुम्हें स्प्रेडशीट मॉड्यूल रे एही विषय रे अधिक सिखिबो। तुम्हें तुम्हारा इंप्रेस स्लाइड रे अन्य गोटे डॉक्यूमेंट रो लिंक तैयारी करिबा पई कौन करिबो। तुम्हारा इंप्रेस रो स्लाइड रे जे कोनसी डॉक्यूमेंट पई गोटे लिंक देबा पई तुम्हें हाइपरलिंक ऑप्शन रो व्यवहार करिबो। आसो आमे वीडियो को देखिबा एवं हाइपरलिंक ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाए ता विषय रे अधिक सिखिबा। वर्तमान हाइपरलिंक आइकन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्लाइड रो सही जगह रे रख जे जगह रे तुम्हें हाइपरलिंक ऐड करिबा पई चाहू छ। जे भली वीडियो देखा जाइछि इठार गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा हाइपरलिंक आइकन पाख को नहीं गोटे थर क्लिक कर। तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुमको पाथ दिया जाइछि। एही पाथ रे एठारे फाइल उपरे क्लिक कर एवं एठारे तुम्हारा फाइल टी केउठारे अछि ताहा को सिलेक्ट करि परिबो। जदि या डेस्कटॉप रे अछि डेस्कटॉप को सिलेक्ट कर एवं तुम्हारा जेउ फाइल टी को हाइपरलिंक रे ऐड करिवा पई चाहू छ ताहा को एठारु सिलेक्ट कर। एथि पई तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करि परिबो या को खजिबा पई एवं ता परे ओपन ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर। एठार तुम्हें देखि परिबो एठार पाथ आसी जाइछि। तापर एठारे टेक्स्ट ऊपर तुम्हें किछि टेक्स्ट लिखि परिबो सही फाइल पई जे भली एठारे लेखा जाइछि इंप्रेस पीडीएफ एभली भाबरे तुम्हें किछि टेक्स्ट लिखि परिबो। तापर अप्लाई ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर। तापर क्लोज ऊपर क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो एठारे हाइपरलिंक ऐड हो जाइछि जेउ नाम रे तुम्हें देइथिलो एवं एहा को ओपन करिबा पई कंट्रोल बटन को दबाई रखी एहा ऊपर गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा हाइपरलिंक फाइल टी ओपन होई जिवो जेउ भली तुम्हें वीडियो रे देखि परुछो। एवं तुम्हें देखि परिबो एहा टास्क बार आसी जाइछि पीडीएफ फाइल टी एवं तुम्हें यहाँ पर क्लिक करी या को ओपन करी परिबो एवं या को चेक मध्य करी परिबो। एही परि भाबरे तुम्हें हाइपरलिंक ऑप्शन को
व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुमे समस्ते जाओ एवं गोटिए नुआ स्लाइड रे गोटिए टेबल को स्टैंडर्ड टूलबार साहाज्य रे केमिति तयारी करिबो देखाओ। कौन तुमे समस्ते एही परी गोटिए टेबल को तयारी करि परिबो? जदि तुमको एहा करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखि परिबो एवं तुमरा इंप्रेस स्लाइड रे गोटिए टेबल केमिति तयारी हेबो ता सिख। वर्तमान तुमरा स्लाइड रे गोटे टेबल को इंसर्ट करिबा पई प्रथमे सही स्लाइड को सिलेक्ट कर जेउथरे तुमे टेबल को इंसर्ट करिबा पई चाहू छ। एथि पई प्रथमे गोटे नुवा स्लाइड नियो। एथि पई स्लाइड पेन उपरे राइट क्लिक कर तापरे न्यू स्लाइड उपरे गोटे थरो क्लिक कर। एठार गोटे नुवा स्लाइड आसी जिवो। एबे तुमरा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बारे थिबा टेबल आइकन पाखो को नै गोटे थरो क्लिक कर। एहा द्वारा तुम आगर गोटे बॉक्स आसी जिवो। एठारे ऑप्शन आसीबो तुमे देखि परिबो केतोटी कॉलम एवं केतोटी रो चाहू छ। ड्रॉप डाउन आइकन को व्यवहार करी एठार तुमे सिलेक्ट करि परिबो। तापरे ओके उपरे गोटे थरो क्लिक कर। तुमे देखि परिबो तुम्हारा स्लाइड रे टेबल इंसर्ट हो जाई छी एवं एठारे डाहाण पाखरे तुमे टेबल रो डिजाइन सिलेक्ट करि परिबो तुम इच्छा अनुसार जे कोनसी गोटे डिजाइन को बाछी परिबो एबोले बाबरे एवं तार प्रीव्यू मध्ये देखि परिबो। एबे गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर एवं ता ऊपर गोटे थरो क्लिक कर। तुमे देखि परिबो सही डिजाइन रो टेबल तुम्हारा स्लाइड रे इंसर्ट हो जाई छी जेउं भळी तुमे वीडियो रे देखि पारु छ। एही भळी भाबरे तुमे टेबल इंसर्ट करि परिबो। परवर्ती ऑप्शन टी डिस्प्ले ग्रिड रो अटे। कोन तुमे जानि छ डिस्प्ले ग्रिड कोन अटे? तुमे डिस्प्ले ग्रिड रो व्यवहार करी तुम्हारा इंप्रेस रो स्लाइड रे डिजाइन दे पारिबो। जेते बेले तुमे डिस्प्ले ग्रिड ऑप्शन उपरे क्लिक करिबो सेते बेले तुम्हारा स्लाइड रे किछि डॉट्स अर्थात बिंदु आसीबो। आसो वर्तमान एही वीडियो देखिबा एवं आमे डिस्प्ले ग्रिड ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करिबा सिखिबा। वर्तमान ग्रिड ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुमे सही स्लाइड को सिलेक्ट कर जेउथरे तुमे ग्रिड ऑप्शन व्यवहार करिबा पई चाहू छ। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार थिबा डिस्प्ले ग्रिड ऑप्शन पाखो को नै गोटे थरो क्लिक कर। तुमे देखि परिबो तुम्हारा स्लाइड रे बिंदु आकार रे किछे लाइन आसी जाई छी जे हम तुमे वीडियो रे देखि पारु छ। एवं जदि तुमे एहा को आ गोटे व्यू रे देखिया पई चाहू छ तबे तुमे देखि परिबो एठारे सही बिंदु गुड़ी को आसु नाही। एबे एहा को हटाया पई पुनर्बार तुम्हारा कर्सर को नै डिस्प्ले ग्रिड ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक कर। तुमे देखि परिबो ग्रिड ऑप्शन हटी जाई छी। एही परि भाबरे तुमे डिस्प्ले ग्रिड ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। कोन तुमे समस्ते स्टैंडर्ड टूल बार रो ऑप्शन गुड़ी को लुचाई परिबो किंबा देखाई परिबो? स्टैंडर्ड टूल बार रो ऑप्शन को लुचाईबा किंबा देखाईबा पई तुमको कंट्रोल बटन उपरे क्लिक करिबा पई हेबो किंबा टूल बार रो ड्रॉप डाउन ऑप्शन को क्लिक करिबा पई हेबो। तुमको आगरे देखा जाइतिबा चित्र रे एही कंट्रोल बटन किंबा ड्रॉप डाउन ऑप्शन को देखा जाई छी। स्टैंडर्ड टूल बार रो ऑप्शन को लुचाईबा एवं देखाईबा विषय रे जानिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान स्टैंडर्ड टूल बार रो ऑप्शन गुड़ी को लुचाईबा किंबा देखाईबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को
स्टैंडर्ड टूल बार डाहाण पाखरे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन पाखकु नियो एवं गोटे थर क्लिक कर तापरे कस्टमाइज टूल बार ऑप्शन उपरे क्लिक कर। वर्तमान एठार तुम्हें देखि परिबो स्टैंडर्ड टूल बार रो कमांड गुड़िक एठारे अछि जे कमांड गुड़िक एठारे टिक मार्क अछि ता देखा जाउछि। एहा को जदि तुम्हें अन सिलेक्ट करिबो तेबे एहा लुचि जीव। एबे एठारे तुम्हें एहा को टिक मार्क को हटाओ जे भली वीडियो रे देखा जाइछि जे गुड़ी को तुम्हें लुचाइबा पई चाहौछ एभली आपको क्लिक करी अनसिलेक्ट कर तापरे एठारे ओके उपरे गोटे थर क्लिक कर। वर्तमान तुम्हें देखि परिबो तुम्हें जो कमांड गुड़ी को अनसिलेक्ट करथिलो ता एठारे स्टैंडर्ड टूल बारे आसु नहीं। जदि तुम्हें ताहाकु पुनर्बार आणिबा पई चाहिबो तेबे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को पुनर्बार ड्रॉपडाउन आइकन पाखो को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे कस्टमाइज टूलबार ऊपर क्लिक कर। एबे तुम्हें लुचाई थिबा आइकन गुड़ी को पुनर्बार पाइबा पई इठारे टिक मार्क कर जो भले न्यू ओपन सेव डॉक्यूमेंट एज ईमेल या को टिक मार्क कर। एभली भाव में ऑप्शन गुड़ी को सिलेक्ट करो तापरे ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक करो। वर्तमान तुम्हें देखि परिबो सही ऑप्शन गुड़ी को पुनर्बार इठार आसी जाए न्यू ओपन डॉक्यूमेंट एज ईमेल एक्सपोर्ट डायरेक्टली एज पीडीएफ यही ऑप्शन गुड़ी को आसी जाए। यही भाई भाव में तुम्हें स्टैंडर्ड टूल बार ऑप्शन गुड़ी को देखाई पारिबो किंबा लुचाई पारिबो। परवर्ती ऑप्शन टी लाइन एंड फिलिंग टूल बार रो अटे। आस वर्तमान लाइन एंड फिलिंग टूल बार रो ऑप्शन विषय रे सिखिबा। लाइन एंड फिलिंग टूल बार रो ऑप्शन को आमे किपरि लुचाइबा एवं देखाइबा ता विषय रे सिखिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान लाइन एंड फिलिंग टूल बार रो आइकन गुड़ी को अर्थात ऑप्शन गुड़ी को लुचाया पाई किंबा देखाया पाई प्रथमे तुम्हारा कर्सर को ड्रॉप डाउन आइकन पाख को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे कस्टमाइज टूल बार ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एठारे तुम आगे गोटे बॉक्स आसिबो एवं एठारे कमांड गुड़िक सिलेक्ट हो रही जो गुड़ी तुम्हें लुचाया पाई चाहौछ तापरे क्लिक करी अन सिलेक्ट कर जो भाई इठे लाइन एरो स्टाइल या को अन सिलेक्ट करा जाइछि। एभली एठारे तुम्हें चाहूथिबा ऑप्शन गुड़ी को एठारे अन सिलेक्ट करी परिबो जहाँ को तुम्हें लुचाया पाई चाहौछ। एभली भाव रे या को अन सिलेक्ट कर। एथिपाई तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करी एठारु ऑप्शन गुड़ी को चेक करी परिबो एवं कमांड गुड़ी को लुचाया पई अनसिलेक्ट करी परिबो। या परे एठारे ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक कर तुम्हें एठारे देखि परिबो लाइन एंड फिलिंग टूल बारे तुम्हें अनसिलेक्ट करथिबा कमांड गुड़ी को एठारे आसु नहीं जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ एवं ताहाकु पुनर्बार पाइबा पई पुनर्बार एठारे ड्रॉप डाउन आइकन उपरे गोटे थर क्लिक कर तापरे कस्टमाइज टूल बार उपरे क्लिक कर। वर्तमान तुम्हें अनसिलेक्ट करथिबा कमांड गुड़ी को पुनर्बार सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एभली भाव रे तुम्हें अनसिलेक्ट करथिबा कमांड गुड़ी को पुनर्बार सिलेक्ट कर। एभली भाव रे या को पुनर्बार सिलेक्ट कर या द्वारा
या पाखरे टिक मार्क आसी जिवो तापरे ओके बटन उपरे गोटे थरो प्रेस करो तुम्हें देखी परिवो लाइन एंड फिलिंग टूल बार रे सही आइकन गुड़ी को पुनर्बार आसी जाई छी एही परि भाबरे तुम्हें लाइन एंड फिलिंग टूल बार रो ऑप्शन गुड़ी को लुचाई परिवो किंबा देखाई परिवो आजर क्लास एही थारे शेष हला वर्तमान तुम्हें समस्ते इंप्रेस फाइल को बंद करो एवं तुम्हारा कंप्यूटर को बंद करो आजर क्लास रे तुम्हें समस्ते स्टैंडर्ड टूल बार रो विभिन्न ऑप्शन गुड़ी का विषय रे सिखिलो तुम्हें समस्ते प्रथमे स्टैंडर्ड टूल बार कौन ता विषय रे सिखिलो तापरे तुम्हें स्टैंडर्ड टूल बार रो ऑप्शन गुड़ी का किपरे व्यवहार होइथाय ता विषय रे सिखिलो जेमिति कि न्यू ओपन सेव कॉपी पेस्ट डिस्प्ले ग्रिड स्लाइड स्लाइड लेआउट एवं स्लाइड डिजाइन इत्यादि विषय रे सिखिलो ता परे तुम्हें लाइन एंड फिलिंग टूलबार विषय रे मध्य सिखिलो कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती